ये देखो अथक आया हुआ है, नानी के पास बैठा है। ये पप्पी से खेलने आया है। अब इलू भी आएगी एक दो दिन में। है? होली में आएगी। होली में आएगी। अच्छा, तू क्या लाया? मैं एक तो ये स्लाइस है। अच्छा। एक 2 डेयरी मिल्क और एक कुरकुरे। कोल्ड ये तो अभी पी लेता हूँ स्लाइस। पी ले, ठंडी है क्या ये? थोड़ी सी ठंडी। ब्रेड पूरी दे सकता हूँ, छोटी टुकड़े करके देते। ब्रेड खा। अरे पास में दे दे इसको। बीच बीच वाला टुकड़ा दे दे इसको। ये साइड वाला भी खाती है। खा रही है क्या? इसको पास में दे देता हूँ। छोटे छोटे टुकड़े करके रख। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू चैनल छाया लाइफ स्टाइल। एक चैनल और है मेरा, छाया किचन एंड क्रिएटिव कॉर्नर। तो वो तो आप लोग देखते हैं और इसमें भी मैं हर एक दिन छोड़ के वीडियो बनाती हूँ। तो आज मेरा दोहिता आया हुआ है और उसको बहुत ज़्यादा जुकाम हो रहा है, तो उसके लिए मैं बना रही हूँ एक काढ़ा। तो उसको अच्छा लगता है मेरे हाथ का काढ़ा, तो कह रहा है नानी बना दो। तो मैं अभी बनाती हूँ उसके लिए काढ़ा, आप भी देखिए। ये मैं ले रही हूँ, 1 कप पानी लिया है मैंने। इसमें डाल रही हूँ मैं लौंग, बिल्कुल कम, बच्चों को देने के हिसाब से बिल्कुल कम डालेंगे इसमें हम क्वांटिटी। 1 लौंग डालेंगे। बच्चों को ज्यादा नुकसान करती है, इसलिए केवल 1 लौंग डाल रही हूँ मैं। थोड़ा सा डालूंगी अदरक। ये तुलसी के पत्ते डाल रही हूँ, 4 तुलसी के पत्ते डालूंगी मैं। और ये मैं खुद भी खाती हूँ क्योंकि मुझे बहुत आराम रहता है इनको खाने से। तो ठाकुर जी को चढ़ा देती हूँ, खाती हूँ। थोड़ा सा अदरक डाल रही हूँ, बिल्कुल थोड़ा, क्योंकि मैं बच्चे को दे रही हूँ इसलिए बिल्कुल कम डाल रही हूँ। ये है काली मिर्च पिसी हुई, बिल्कुल 1 चुटकी डालूंगी मैं। एक चुटकी अजवाइन डाल रही हूँ मैं। थोड़ा सा काला नमक स्वाद के लिए, और गला भी ठीक हो जाता है इससे।
जरा सी डाल दूंगी चीनी, इससे मीठा हो जाएगा और बच्चे थोड़ा सा मीठा पसंद करते हैं। तो ऐसा काढ़ा अगर हम बच्चों को दिन में 2-3 बार दे दें, बिल्कुल कम कम मात्रा में डालें जिससे कि उनको गर्म ना करें कोई भी चीज, तो ये सारी चीजें उबाल के बिल्कुल पानी को आधा कर लें और फिर बच्चों को दें। थोड़ा सा गुनगुना हो ये था तो उनकी खांसी जुकाम सब ठीक हो जाता है। हाँ, देना 2-3 बार पड़ेगा दिन में, रात को भी दे दें जिससे उसको नींद अच्छी आ जाएगी, खांसी नहीं आएगी बच्चों। ये बिल्कुल आधा हो गया है पानी, इसको मैं छान दूंगी। तो ये काढ़ा आप जरूर दीजिए, बच्चों को भी बड़ों को भी, सबको दे सकते हैं। इससे काफी आराम होता है गले में जो खराश होती है, मैं खुद भी लूंगी, गले की खराश या खांसी या जुकाम सबके लिए काढ़ा बहुत अच्छा होता है। तो मैं जा रही हूँ देने मेरे दोते को। अच्छा है, बढ़िया है क्या? अच्छा है।